तो गाइस मैं यानू के लिए एक मस्त ड्रिफ्ट कार विद लॉन्चर लेके आया था, जिसका लॉन्चर साथ में था। तो देखते हैं इसमें क्या क्या है। इसमें ना मस्त 7 कार निकली थी जो कि ऑल मेटल की थी, फुल बॉडी, और इसकी बॉडी काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी और सबके जो डिज़ाइन थे वो सबके अलग थे। और इसमें कुछ हर्डल्स मिले थे और एक लॉन्चर मिला था। तो पहले यानू लॉन्चर से ट्राई कर रहा था तो मस्त चल रही थी, ये ड्रिफ्ट अच्छा मार रही थी। फिर उसके बाद गाइस हमने ये हर्डल्स तक के ट्राई किया तो बहुत ही मस्त जा रही थी इसमें से। और फिर मेरी बारी में भी बड़ी मुश्किल से निकली। फिर और मुश्किल करने के बाद यानू ने तो हर्डल को ही उड़ा दिया। उसके बाद हमने बैक ड्रिफ्ट ट्राई करी जो कि बहुत ही मस्त लग रही थी। फिर यानू रूस गया था, ये हर वीडियो में रूस जाता है, आपको पता है, रॉन्ची पीता है, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, वहाँ देख लेना। फिर ये लैंड क्रूजर के साथ खेलने में मस्त हो गया था, हमने काफ़ी सारे कंपटीशन किए थे, मस्त मज़ा आया था।